अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी चिकन विंग्स मसाला बनाने की रेसिपी। आप जानते हैं कि चिकन विंग्स बहुत जल्दी से कुक हो जाती हैं और सबसे पहले मैंने इसको वॉश करके लेमन और साल्ट लगा के रखा था। 1 आवर के लिए आप इसको लेमन और साल्ट लगा के रखें तो इसकी जो रॉ स्मेल है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। बिल्कुल इसमें से रॉ स्मेल नहीं आएगी, क्योंकि इसके ऊपर स्किन होती है, तो स्किन ना उतारें तो हम वो एक रॉ सी स्मेल रहती है। तो अगर आप इसको लेमन और साल्ट लगाएंगे तो वो बड़े अच्छे से जो स्मेल है वो रिमूव हो जाएगी। सारा इसका जो ब्लड है और जो रॉ स्मेल है वो निकल जाएगी। तो फिर इसको वॉश करके हम ड्रेन करेंगे। ड्रेन करने के बाद पहले हम इसको वॉश करेंगे, वॉश करके ड्रेन करेंगे। ड्रेन करने के बाद हम इसको साल्ट और लेमन लगा के रखेंगे। 1 आवर के मैं साल्ट और लेमन लगा के रखा था। फिर मैंने लहसुन प्याज एक चॉप करके डाला है। उसके साथ लहसुन और अदरक का पेस्ट फ्रेश मैं चॉप करके डालती हूँ, तो वो डाला है। उसको ब्राउन किया। ब्राउन करने के बाद जो चिकन विंग्स है वो इसमें ऐड कर दिया, उनको अच्छी तरह से ब्राउन किया। आपको साथ साथ नज़र आ रहा है। अच्छी तरह से ब्राउन करने के बाद फिर मैंने स्पाइसेस ऐड किए हैं। स्पाइसेस मैंने रेगुलर ऐड किए हैं, कोई न्यू इसमें चीज़ मैंने ऐड नहीं की। टर्मरिक पाउडर, रेड चिली पाउडर और साल्ट हमने पहले लगाया हुआ था। और थोड़ा सा मैंने चिकन मसाला होता है वो ऐड किया, 1/2 स्पून। उसके अलावा कश्मीरी चिली थोड़ी सी ऐड की है। कश्मीरी रेड पाउडर जो होता है वो थोड़ा सा, पता है आपको, कलर बहुत अच्छा सा देता है। वो ऐड करके मैंने थोड़ी देर उसको 4-5 मिनट्स के लिए अच्छी तरह से भूना है। उसके बाद मैंने टमाटर ऐड कर दिए काट के। 2 बिग साइज़ के मैंने टमाटर लिए हैं, वो काट के मैंने ऐड कर दिए। टमाटर ऐड करने के बाद मैंने इसको ऊपर से कवर कर दिया ताकि अच्छी तरह से टमाटर जो है वो गल जाएँ। और टमाटर गल गए हैं तो मैंने उसको अब अदरक मेरी रह गई थी। अदरक मैंने जो ऊपर से ये अच्छी तरह से इसको पेस्ट सा बनाया। अदरक का फ्रेश ही मैं यूज़ करती हूँ, अदरक लहसुन दोनों। तो अदरक का पेस्ट डाला है, फिर इसको मैंने अच्छी तरह से भून लिया है। आपको नज़र आ रहा है कि जो ऑयल है वो बिल्कुल सेपरेट हो गया है। इस स्टेज पे हम ऐड करेंगे इसमें योगर्ट। 3 स्पून मैंने योगर्ट ऐड किया ताकि थोड़ी सी ग्रेवी बन जाए, मसाला जो थोड़ा सा बन जाए। तो योगर्ट ऐड करने के बाद मैंने सिर्फ इसको मिक्स किया अच्छी तरह से। भुन तो पहले किया है, थोड़ा सा मैं इसको भूनूंगी 1-2 मिनट्स के लिए, ताकि जो योगर्ट है उसकी गुठलियाँ ना बने। तो फिर ग्रीन चिली काट के मैंने ऐड कर दिए, ग्रीन धनिया ऐड कर दिया। उसके बाद मैंने इसको 2-3 मिनट्स के लिए ढक के, तो लो फ्लेम पे इसको लिड लगा के छोड़ दिया। लिड लगा के हम इसको 2-3 मिनट्स के लिए छोड़ देंगे। फिर बहुत अच्छे से जो योगर्ट हमने ऐड किया है, वो जो ग्रीन चिली हमने डाली है, वो उसका अपना एक अरोमा सा, बड़ा अच्छा सा टेस्ट आएगा उसका। और जो योगर्ट हमने ऐड किया है उसकी ग्रेवी थोड़ी बन जाएगी और ऑयल ज़्यादा हो जाएगा। तो हमारी चिकन विंग्स मसाला जो है बिल्कुल रेडी है। बहुत मज़े की बनी थी। आप लोग भी बनाएं, इनको ज़रूर ट्राई करें, बहुत मज़े की बनती है। नान के साथ, रोटी के साथ आप लोग खाएं। अगर आप नान रोटी आपके बच्चे मेरे बच्चों की तरह नहीं खाते तो फिर आप साथ जो है वो पास्ता बॉईल कर लें। मैक्रोनी साथ मैंने बॉईल की थी। और इस तरह ये देखें, बहुत मज़े की बनती है, बहुत जल्दी से बन जाती है। अगर आपने इनको मैरिनेट करके खाओ साल्ट और लेमन लगा के, तो फिर बहुत जल्दी से बन जाती हैं। कुक तो वैसे बहुत जल्दी होती है, ये बहुत छोटी छोटी होती है। वैसे चिकन ड्रम स्टिक्स के मुकाबले में ये बहुत छोटी होती हैं, बहुत जल्दी से कुक हो जाती हैं। तो इसको मैं अभी भूनूंगी, भून के तो उसको लिड लगा के छोड़ दूंगी। तो बिल्कुल ये ना, जितने दिन पास्ता बॉईल हुआ था मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको लिड लगा के छोड़ दिया था। थोड़ा सा गरम मसाला मैंने ऐड किया था लास्ट में, ऊपर से स्प्रिंकल किया। तो जो चिकन विंग्स मसाला है हमारा वो रेडी हो गया। बहुत अच्छा, बहुत मज़े का। ये देखें, इसकी ये है फाइनल लुक। तो आई होप सो आपको वीडियो मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।